हरे कृष्णा योग मंदिर में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि दोस्तों सर्दी की सीज़न चल रही है, कई लोगों को गले में इन्फेक्शन हो गया है, सर्दी हो गई है, खांसी हो गई है। काफ़ी उपाय करने के बाद भी यह प्रॉब्लम नहीं जा रही है, तो मैंने एक घरेलू इलाज ढूंढ निकाला है और यह इलाज मैंने अपने स्टूडेंट्स के ऊपर, अपने पेशेंट्स के ऊपर ट्राई किया है और मुझे रिजल्ट मिले हैं। यह चमत्कारी इलाज काढ़ा मैं आपके बीच में बताने जा रही हूँ। इसे जिनको प्रॉब्लम है वह भी पी सकते हैं, जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है वह भी पी सकते हैं। यह काढ़ा मैं जो बताने जा रही हूँ वह एक व्यक्ति के लिए काफ़ी है। अगर आपको एक से ज़्यादा लोगों के लिए काढ़ा तैयार करना है तो आप उसकी क्वांटिटी सामग्री की क्वांटिटी बढ़ा देंगे। 1 अंजीर, 4 से 5 मुलेठी की स्टिक, 1 स्पून सौंफ, काली द्राक्ष 8 से 10 पीस और 1 काली मिर्च। इन 5 चीज़ों को अच्छी तरह से धोकर 1 गिलास पानी में रात को भिगो के रख देंगे और सुबह में इसको गरम करेंगे। थोड़ा सा गरम हो जाए तो छान कर इसको पी लेंगे। यह काढ़ा बहुत ही स्वादिष्ट होता है, मीठा होता है और इसकी जो सारी चीज़ें हैं यह भी आप चबाकर खा सकते हैं। इस काढ़े को पीने के बाद 45 मिनट्स तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। आप यह काढ़ा बनाकर पिएं और मुझे अपने अनुभव कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर से शेयर करें। हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, प्रेम से रहें। अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। पसंद आता है तो पसंद भी करें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। आपकी एक छोटी सी कोशिश किसी की ज़िंदगी बदल सकती है। टू बी हैप्पी, मेक अदर्स ऑलवेज हैप्पी।